चंबा जिले के भरमौर में अगर आप शिव धाम मणिमहेश के दर्शन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको माता ब्रह्माणी अर्थात भरमाणी के दर्शन करने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि मणिमहेश यात्रा से पहले माता ब्रह्माणी के दरबार में हाजिरी लगाना जरूरी है, क्योंकि कभी ब्रह्मपुर के नाम से प्रख्यात भरमौर में ब्रह्मा जी की पुत्री ब्रह्माणी का वास हुआ करता था। भगवान भोलेनाथ ने माता ब्रह्माणी को यह वरदान दिया था कि जो भी व्यक्ति उनके दर्शन